बर्तन बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसूची बड़ सूचना नुआ अपडेट एपटे लघुचाप सेपटे बात्या पड़ुछि भय आसंता 12 घंटे हेब ऑयल मार्क लो प्रेशर सेपटे राज्य को पुणी माड़ी आसूची भयंकर शीत आहरी 4 दिन थरइब हाई अलर्ट जारी कला पानीपाग विभाग हाड़भंगा शीत थरिब सारा ओडिशा कालीठू बढ़ शीतर परिमाण। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुंत नरसिम्हा क्रिएशन स्पेशल तेज यहाँ नहीं कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन आज भिडियो रे आपण मैंने जानीपर तेज आपण मैंने जानापी वीडियो को शेष पर्यटन देखूँ ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मानक वीडियो को शेयर करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केबी आमर ये चैनल को सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज बंगोपसागर सृष्टि लघुचाप दक्षिण पूर्व बंगोपसागर और संलग्न पूर्व भारतीय महासागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइछे एने भारतीय पानीपाग विभाग पक्षर सूचना दी जाइछे तेज लघुचाप धीरे धीरे पश्चिम दिगरे गति करिबो आसंता 12 घंटे यह अधिक घनीभूत होई ऑयल मार्क लो प्रेशर रे परिणत हेबो तेज यार तीव्रता और प्रभाव केते मात्रा रहिबो से नै एबेठू कहबा संभवपूर्ण नुहे बोली कहिछि पानीपाग विभाग तेज आगामी लघुचाप पर स्पष्ट सूचना मिल पार सेपटे आसंता काली मध्याह्न किंवा अधरात्रि सुधा आउ एक लघुचाप एपटे पूर्व किंतु अरब सागर सक्रिय रही डीप डिप्रेशन गभीर अवबाद तेज लाक्षाद्वीप ठारू 580 किलोमीटर पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे एवं गोवा पणाजी 630 किलोमीटर पश्चिम दक्षिण पश्चिम दिगरे केन्द्रीभूत रही डीप डिप्रेशन पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी भारत उपकूल दूरी जावा सह दुर्बल हेब किंतु यार प्रभाव में राज्यर विभिन्न स्थान में वर्षा लगी रहिबो आउ सेपटे बढ़िबो ठंडा ओह कि ठंडा राज्य में आहरी फैसिबो भारत राज्य में बढ़िबार लागिछि ठंडा काली ठारू आहरी बढ़िबो ठंडार परिमाण उत्तर उपकूल पूर्व पश्चिम सबुठी ठंडार प्रभाव लगी रही दिन को दिन भारत आहरी खसबार लगी तेज आगामी 4 दिन जाए कम रही रात्र तापमात्रा जारी रही भीषण शीत गत 24 घंटे राज्यर तापमात्रा सुखल रही तेज वायु प्रभाव में परिवर्तन न होबारु एभली पाग लगी रही तेज राज्यर 4 दिन जाए रात्र तापमात्रा कम रहिबा सह शीत जारी रहिबो बोली पानीपाग विभाग सतर्क सूचना जारी करिछे तेज एही सूचना देउछंती पानीपाग वैज्ञानिक उमाशंकर दास तेज राज्य में 4 दिन आहरी बढ़िबो शीत गत 24 घंटे राज्यर तापमात्रा सुखल रहिथा बेले वायु प्रभाव परिवर्तन नथिबारु एभली पाग लागि रहिछि बोली सूचना देइछंती पानीपाग वैज्ञानिक उमाशंकर दास तेज गत 24 घंटे राज्यर तापमात्रा सुखल रहिथिला समतल अंचल में झारसुगुड़ा में सर्वनिम्न रात्रि तापमात्रा 9.2 डिग्री रेकर्ड कर जाइछे सेहिपरि कंधमाल पहाड़िया अंचल में जी उदयगिरी में 7.0 डिग्री रेकर्ड कर जाइछे उत्तर ओडिशा रे तापमात्रा हार कमिछे उत्तरा वायु प्रभाव तापमात्रा कम रहुछे सेहिपरि दक्षिण ओडिशा समेत उत्तर ओडिशा रे हल्का और मध्यम धरणर कुहुड़ी दृश्यमान हेउथा बेले शीतर प्रकोप रहुछे अन्यपटे वायु प्रभाव परिवर्तन रहिबारु एभली पाग आहरी 4 ରୁ 5 दिन लागि रहिबो बोली पानीपाग वैज्ञानिक पूर्वानुमान एने सतर्क रहिबाकू पानीपाग विभागर हाई अलर्ट। तो फ्रेंड्स ये था बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं आगक नुआ अपडेट पर आम चैनल सहित जोड़ी रहतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखा आउ एक नुआ भिडियो से पर्यंत मोर रही जय जगन्नाथ।